2026 का डेटा ऐसा कहता है कि मोर देन 90,000 प्लस ले ऑफ हो चुके हैं क्योंकि कंपनी एआई एंड इफिशिएंसी की तरफ मूव कर रही है। ऐसे में कंपनी सिर्फ एआई टूल बनाने वाले को ही नहीं, हालांकि ऐसे लोगों को हायर कर रही हैं जो एआई यूज करके डिसीजन मेकिंग कर सकें। एआई डेटा एनालिसिस का काफ़ी काम है और परफॉर्मेंस प्रिडिक्ट कर सकें। इसका मतलब यह है कि एआई की अपॉर्चुनिटी देश दुनिया भर में 7वें आसमान पे है। आज की तारीख में इंडिया में जो कंपनीज ऑफर कर रही हैं एआई एनालिस्ट का पर एनम सैलरी मिनिमम 17 लाख रुपए से चालू होता है। और उसमें बहुत अच्छी बात यह है कि बहुत हैवी टेक या कोडिंग का नॉलेज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। नॉलेज आपको चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग का लॉजिक आपके पास होना चाहिए। इसलिए मैं आप सब लोगों को एडवाइस करता हूं, जो लोग में टेक फील्ड में रुचि रखते हैं, प्लीज़ ट्राई टू लर्न एआई as much as possible and try to implement in your business, in your work life. Thank you.